कानी देख जवानी देख मैंने आग लगानी देख आंखें से मत्था टेक बहता बहता पानी देख ऊपर जाके नीचे जाके पट जाना मैं देख पटाके डाल डाके दरवाजे के अंदर आके को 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 को। अबे डॉक्टर साहब गलत बोतल चढ़ा दी गए थे। इसे एनर्जी लो करने की बोतल चढ़ानी थी, तुमने हाई कर दी और एनर्जी। अब ये रुक जाएगी, तुम्हें पता हम जाना है ऐसे।